औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त फरहान महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एफ आर टेक। फ्रेंड्स, आज इस प्रोडक्ट के बारे में आपको बताने लगा हूँ, वो है रेडमी की वॉच 4 और इसके साथ हम कंपैरिजन करने लगे हैं जो कि योलो की वॉचेस आई हैं उनमें योलो वॉच अरीना। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप सब फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है, जो भाई जो दोस्त मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली हर एक वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। वॉच 4 के बारे में सबसे पहले बताते चलें तो जो इसका डिस्प्ले आया है वो इसका सुपर एमोलेड डिस्प्ले आया हुआ है। अगर इसके अंदर हम बात करें इसके अपने बैटरी एमएएच के बारे में तो इसका जो बैटरी एमएएच होता है वो 470 एमएएच इसका बैटरी होता है और जो इसके बैटरी टाइम होती है लगातार इसके मिनिमम 10 टू 15 डेज इसका बैटरी टाइम होता है। और अगर इसके अंदर हम वेट के बारे में बात करें जो इसका वेट है वो 31.5 ग्राम है और जो इसका साइज़ होता है वॉच का वो इसका 1.97 इंचेस इसका डिस्प्ले होता है। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ अगर हम इसके अंदर बॉडी शेप के बारे में बात करें, जो इसके अंदर बॉडी शेप आई है वो इसकी जो बैक साइड होती है वो इसकी प्लास्टिक बॉडी में होता है और जो इसकी जो साइड होता है वो इसका क्रोम में होता है और ये मेटल बॉडी में होता है। इसके साथ साथ जो इसके जो साइड पे बटन होते हैं ऑन ऑफ के लिए या बैक जाने के लिए इसका बटन होता है। इसमें तकरीबन 15 टू 16 कंट्रीज़ की लैंग्वेजेस होती हैं जो कि डिफरेंट होती हैं। इसके साथ साथ अगर हम एसेसरीज़ के बारे में बात करें तो इसके एसेसरीज़ के अंदर सबसे पहले हमें देखने को मिलता है एक चार्जिंग केबल मिलती है और एक यूज़र मैनुअल मिलता है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स, जो इसके लैंग्वेजेस के अंदर सबसे पहले जो पाकिस्तान के अंदर होती है वो इसके अंदर चाइनीज़ पाकिस्तानी लैंग्वेज होती है इंग्लिश में और दूसरे जो इसके एप्लीकेशन डाउनलोड करके उसके बाद इसकी इजीली पेयरिंग होती है। इसका जो स्ट्रैप होता है वो 22 mm साइज़ का होता है और रबर मटेरियल में होता है, फुल सॉफ्ट होता है, बहुत ही ज़बरदस्त फिनिशिंग और शाइनिंग क्वालिटी में होता है। तो जी फ्रेंड्स, जोलो स्मार्ट वॉच अरीना के बारे में आपको बताते चलें तो सबसे पहले अगर हम इसके अंदर बात करें वॉच के कलर्स के बारे में तो इसके जो वॉच के कलर्स आए हैं उनमें हमें देखने को मिलता है एक इसका ब्लैक कलर और एक इसका हमें देखने को मिलता है ब्लू कलर। फ्रेंड्स, जिसकी हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं इसका कलर ब्लू है। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि जो वॉच के जो इसकी फिनिशिंग है, बॉडी फिनिशिंग है, उसके बारे में बताएं तो जो वॉच है उसकी प्लास्टिक बॉडी, जो स्ट्रैप आते हैं वो इसके रबर स्टफ़ में होते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इसके अंदर ब्लूटूथ कॉलिंग भी है, इसमें व्हाट्सएप के मैसेज भी आप रीड कर सकते हैं। इसके साथ साथ एक छोटा सी फ्लैश भी साथ दी हुई है जो कि टॉर्च लाने के काम आती है। फ्रेंड्स, इसके अंदर बिल्ट इन अपना फीचर आया है जो कि आप वहां से वॉच के अंदर से आप ऑन करेंगे इसकी साइड से लाइट ऑन हो जाएगी। इस साथ साथ फ्रेंड अगर हम एसेसरीज़ के बारे में बात करें, जो इसके अंदर एसेसरीज़ आई हैं उनमें देखने को मिलता है एक इसका एक्स्ट्रा स्ट्रैप जो कि रबर मटेरियल में होता है और एक इसकी यूएसबी से मैग्नेटिक वायरलेस चार्जिंग केबल हमें देखने को मिलती है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स अगर हम बात करें इसके वॉच के अंदर फेसेस की तो वॉच के अंदर जो बिल्ट इन वॉच फेसेस आए हैं उनमें हमें तकरीबन 8 से 10 मिनिमम इसके वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं। और इसके साथ साथ अगर आप इसकी एप्लीकेशन जब डाउनलोड करेंगे तो आपको एप्लीकेशन के अंदर आपको बहुत सारे इसके मिल जाने वॉच फेसेस। फ्रेंड्स, जो इसका बैटरी टाइम आता है वो इसका मिनिमम 1 वीक इसका बैटरी टाइम होता है और 300 mAh इसकी बैटरी होती है। तो जी फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की वीडियो? उम्मीद करता हूँ आपको बहुत पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक किसी नई चीज़ के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।